नमस्कार दोस्तों, राजश्री इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेके आए हैं एक क्लास डी एम्पलीफायर जो स्टीरियो आउटपुट देता है 10+10 वाट। और सबसे अच्छी इसकी बात है कि यह 12 वोल्ट डीसी से चलता है, तो आप इसको किसी एडाप्टर के थ्रू या डायरेक्ट 12 वोल्ट की डीसी सप्लाई के साथ इसको अटैच करके चला सकते हैं। यह ज़्यादातर पोर्टेबल ब्लूटूथ एम्पलीफायर चार्जिंग वाले जितने भी सिस्टम होते हैं उसमें इसका यूज होता है। और इसमें आप 10 वाट के 2 स्पीकर यूज कर सकते हैं और इसको आप अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लीजिए। और इसमें आपको पोटेंशियोमीटर भी मिल जाएगा। छोटे स्पीकरों के लिए सबसे अच्छा बोर्ड है ये और बहुत चीप प्राइस में मिलता है। इसको लेने के लिए हमारी वेबसाइट rajshri.in पे भी विजिट भी कर सकते हैं, वहाँ पे इसको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको ले सकते हैं। आइए एक एनसीएस सॉन्ग प्ले करते हैं और देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा है। ये हमने साउंड टेस्ट के लिए 10+10 वाट के 2 स्पीकर यूज किए हैं। ये हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल, इसको हमने अभी पावर दिया हुआ है टेम्परेरी लिथियम आयन बैटरी से। और ये हमारा ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड है स्टीरियो में। उम्मीद है आपको ये साउंड टेस्ट पसंद आया होगा। इस प्रोडक्ट को बाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैं इसका बाई का लिंक शेयर कर दूंगा, आप वहां से खरीद सकते हैं। और हमारी वेबसाइट से, अमेज़न से भी खरीद सकते हैं। हमारी वेबसाइट rajshri.in, वहाँ से भी खरीद सकते हैं। थैंक यू।